तो 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, पक्षियों को निकलने के लिए ग्रेविटी की जरूरत होती है। फैक्ट नंबर 2, बिल्ली के हर कान में 32 मल्स होते हैं। फैक्ट नंबर 3, सभी कीड़ों की 6 टांगे होती है। फैक्ट नंबर 4, जिराफ अपनी 21 इंच लंबी जीभ से कान साफ करता है। फैक्ट नंबर 5, ऑस्ट्रेलिया को शुरुआत में न्यू हॉलैंड के नाम से जाना जाता था। थैंक यू दोस्तों। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो जरा सी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं।